नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे न्यू ब्लॉग में। अभी हम लोग आए यहाँ पे खाना खाने के लिए। ये देखो आप लोग व्यू कितना सुंदर है। और अभी आप लोगों को हमारी सामान दिखाता हूँ। ये देखो गाड़ी में रखा हुआ है, ये रहा पानी, यहाँ पे चावल वगैरह और यहाँ पे सब्जी वगैरह है। हम लोग यहाँ पे खाना खाएंगे। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो चूल्हा हम लोगों ने ईट वगैरह रेडी करके रखा है यहाँ पे। ये देखो गाइस, अभी हमारा धनजीत भाई यहाँ पे सब्जी काट रहा है और यहाँ पे दाल भी बना रहा है। आलू मैंने छील दी, धनजीत भाई कुछ लाने के लिए बाजार में गया है। अभी बना रहा है चिकन। आप लोग चिकन का कलर देख सकते हो कितना मस्त है और खाने में भी कितना स्वादिष्ट होगा। फिलहाल तो खाना आ गई है गाइस, अभी मैं खाना खा लेता हूँ। और ये देख सकते हो आप लोग यहाँ पे चावल है और चिकन है और दाल है और साथ में प्याज और नींबू है। अभी मैं खाना खा लेता हूँ और भाई लोग भी यहाँ पे खा रहा है खाना। गाइस अभी खाना खा के निकल चुके हैं। खाना तो बहुत मस्त था गाइस। आज का ब्लॉग इतना ही। आज का ब्लॉग पसंद आ गया तो लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं इस ब्लॉग में। आज के लिए बाय बाय।